मीशो वालों की इतनी फ़ास्ट सर्विस देख के तो आज मेरा दिल खुश ही हो गया था, लेकिन जैसे ही मैं इसे ओपन करती हूँ, मैं थोड़ा डिसअपॉइंट हो जाती हूँ क्योंकि यार ये वो कलर नहीं था जो मैंने ऑर्डर किया था। मैंने ऑलिव ग्रीन कलर ऑर्डर किया था, लेकिन ये पता नहीं क्या इन लोगों ने मुझे पकड़ा दिया। ख़ैर छोड़िए, बात करें अगर इसकी क्वालिटी की तो क्वालिटी एकदम ठीक-ठाक थी, मतलब इतनी ज़्यादा वाव नहीं थी। अकॉर्डिंग टू प्राइस ठीक थी, 400 के अराउंड में आप लोगों को यही मिलेगा और क्या मिलेगा। लेकिन इसकी जो चेन थी ना, ये थोड़ा स्मूथ नहीं थी, तो ये मुझे काफ़ी बेकार इसका एक ये वाला पॉइंट भी लगा। उसका स्टफ़ भी थोड़ा पतला ही था, लेकिन इट्स ओके, ओके, मैं इसको रेटिंग देने वाली हूँ। अब मैं इसको ट्राई करके देखती हूँ कि ये है कैसा। तो पहनने के बाद भी मुझे ये ठीक लग रहा था, मतलब ये कलर भी अच्छा लग रहा था, लेकिन फिर मैं कन्फ्यूज़ आती हूँ, अब रखूँ कि रिटर्न कर दूँ। तो मैंने अपने मम्मी और भाई से सजेशन लिया, तो उन लोगों को तो ये अच्छा लगा, इसलिए मैं इसको रख लेती हूँ। और आप लोग को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कल। ओके।